अगर आप कभी ना कभी प्लेन में बैठे होगे तो आपको ऑक्सीजन मास्क और लाइफ जैकेट जरूर प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन जो मेन चीज है पैसेंजर्स की सेफ्टी के लिए वो है पैराशूट। अब पैराशूट क्यों प्रोवाइड नहीं किया जाता, इसके पीछे कई रीजन है। पहला तो पैराशूट लैंडिंग करने के लिए आपको कई घंटों की ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। अब जाहिर सी बात है एयरलाइन कंपनीज अपने एक एक पैसेंजर्स को ट्रेनिंग तो नहीं करवाने वाली, और जब प्लेन क्रैश हो रहा होगा तो आपके पास उतना वक्त भी नहीं होगा कि आप पैराशूट पहनकर हवा में कूद जाओ, क्योंकि नॉर्मली कमर्शियल एयरप्लेन 35,000 से 36,000 फीट की ऊंचाई पर उठते हैं। तीसरा रीजन है अगर एयरलाइन कंपनीज हर एक पैसेंजर को पैराशूट प्रोवाइड करने बैठेगी तो उनका भी खर्चा बढ़ेगा और आपकी टिकट की प्राइस भी बढ़ेगी।